नमस्कार, पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये 10 HP इंजन से चलने वाली राइस मिल मशीन है। सेल्फ स्टार्ट है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी कोई यूज़ नहीं है, टोटल इंजन से ऑपरेट होती है। यहाँ पर ना आपको अपना मटेरियल डालना होगा, जो भी आपका राइस है धान है वो आपको यहाँ डालना होगा। आपको मटेरियल यहाँ पानी से जाएगा, क्लीन हो जाएगा। होने के बाद में यहाँ से निकल जाएगा। जो इसका वेस्टेज होगा, वेस्टेज इस ब्लोअर के माध्यम से साइक्लोन से होकर बाहर निकल जाएगा। मशीन की ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्प्ले के ऊपर आपको हमारे नंबर मिल जाएंगे। इन नंबरों पर कांटेक्ट कीजिए, आपको मशीन का प्राइस, प्रोडक्शन डिटेल सारी जानकारी दे दी जाएगी।